गुड मॉर्निंग गाइस। आज मैं बहुत हैप्पी हूँ क्योंकि आज ही मेरा भाई का रिज़ल्ट आया है। तो ही स्कोर्ड 89% विदाउट ट्यूशन, विदाउट नथिंग एनीथिंग। क्या बोल रहा हूँ पता नहीं मुझे, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ। कुछ भी निकल रहा है मुंह से। और मैं मामा के घर में हूँ, तो मामा के घर से अब मैं जा रहा हूँ अपने घर। तो बने रहिए, आज का ब्लॉग उसी टॉपिक पे वो होने वाला है। मैं उससे बात पूछूंगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बस। 10-12 के जितने भी व्यूअर्स हैं जो देखते हैं मेरा, अभी नया नया मैंने चालू किया, फिर भी बोल रहा जो देखते हैं उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। जो भी रिजल्ट आया है, हर कोई लाइफ में कोई कुछ ना कुछ बन ही जाता है, ठीक है। तो फिर मैं जब मामा के घर से जा रहा था तो मुझे एक आर्मी वेट मिले, आर्मी वेटेरन। ये मेरे मामा के गांव से ही हैं, ये दादाजी। देखिए थोड़ा। আজি মই আৰ্মিত মই 3টা চাকৰি কৰিলোঁ। বৰ্তমান মই এতিয়া সুখী। अब मुझे आशीर्वाद दिवो। मैंने उनसे आशीर्वाद मांगा कि मुझे आशीर्वाद दिवो बोल के। गाइज ये एसएमएस में है और बैकग्राउंड नॉइज भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि मेरे पास माइक नहीं है। उन्होंने आशीर्वाद दिया, उनको बहुत अच्छा लगा। मुझे अच्छा लगता है जब कोई मैं आर्मी पर्सन से मिलता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो फिर वही, अभी फिर मैं अपने घर की तरफ जा रहा हूँ फिर, क्योंकि भाई का रिजल्ट है ना गाइज। फिर हम लोग अभी मिशन चाली की तरफ जा रहे थे, तभी भैया ने बोला पेट्रोल ले लेते हैं। पेट्रोल नहीं है, हाँ ये ऑटो ही है। तो फिर मैं ब्रेक पकड़ रहा हूँ ऑटो का। उसके बाद हमने करीब 170 रुपीज़ का पेट्रोल लिया। फिर मतलब भैया ने लिया, मैंने नहीं लिया। हम लोग का तो भाड़ा कम है फिर रास्ते का। फिर अभी हम लोग मिशन चाली पहुँचेंगे, उसके बाद डायरेक्ट हम लोग का घर, ठीक है। मैंने थोड़ा बहुत मिशन चाली भी दिखाने की कोशिश किया, बहुत बिजी हो गया मिशन चाली आजकल। तो फिर देखते रहिए, बने रहिए। Stuck at a red light. When I look on over, I see you. Maybe it was just right. Maybe overthinking, I just can't tell. Moment that I saw your eyes, I knew that I fell in love with you. Baby, I could touch the sky forever, always. When it's just us two, no reason to turn the lights out on me. Out of breath when you walk in slowly. This season may rainy day. हाय कोई दिया, हाय। होगा होगा, इतना पास मत आओ। ये हम लोग की पालतू है गाइस। आती है, खाना खाती है, चले जाती है। दिन भर कुछ काम नहीं करते। देखो अभी चली भी गई। अब ना रिएक्शन, आपका रिएक्शन बोलिए कैसा लग रहा है। आपको ऐसे ही डाल दूंगा मैं अभी वीडियो में। बढ़िया बढ़िया खड़े हो जाओ, बढ़िया। अपना इंट्रोडक्शन दो। क्या ही इंट्रोडक्शन दो, अभी वही मैंने साइंस लिया था 2021 या 2 में शायद। अभी तो रिजल्ट आ गया, वही अच्छा लग रहा है। 89% आए मेरे, वही। और अभी आपका आगे का प्लान क्या है? आगे का प्लान तो कंप्यूटर साइंस ही पढ़ना है, देखते हैं क्या होता है आगे। और वो सब छोड़ो, तुमने बिना ट्यूशन के इतने परसेंटेज कैसे उठा लिए यार? वही तो देखने वाली बात है, क्या कैसे हुआ मेरा। मतलब लोग बिना ट्यूशन के भी मतलब पढ़ सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। YouTube ये देखो मम्मी आ गई इतने में ही। कहाँ गई? आपको कैसा लग रहा है? हाँ हाँ, आपको कैसा लग रहा है? बहुत ही अच्छा। चलो बढ़िया। इसके बाद पापा का आने का वेट किया, फिर वही देखो। है दिया। आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लगा। और RX 100, यस गाइस, ये वही बाइक है। बचपन से सुनते आ रहा हूँ, मेरा मन नहीं भरता इसका साउंड, अभी भी पसंद है। थैंक यू, बाय बाय।